हेलो दोस्तों। तो आज हम सीखने वाले हैं ब्रीदिंग करना। जो पहला ब्रीदिंग होगा वह होगा डीप ब्रीदिंग और जो दूसरा ब्रीदिंग होगा वह होगा बेली ब्रीदिंग। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं डीप ब्रीदिंग। तो सबसे पहले आप बैठ जाइएगा और बैठने के बाद अपनी आंखें बंद कर लीजिएगा और गहरी सांस, और वह सांस आपकी चेस्ट से लेकर के पेट में भरना चाहिए एकदम डीप, यानी कि पूरी बॉडी में पूरी अच्छी मात्रा में आप में ऑक्सीजन जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सांस को धीरे धीरे छोड़िएगा। आप जब डीप ब्रीथिंग करिएगा तो कम से कम 5 बार, शुरुआत में 5 बार करिएगा और धीरे धीरे इस समय को बढ़ाते जाइएगा। और चलिए अब हम करते हैं बेली ब्रीथिंग। तो बेली ब्रीथिंग में जो आप सांस लेंगे वह पूरी सांस आपके पेट में आना चाहिए। जो हम बेली ब्रीथिंग लेंगे वह माउथ से लेंगे, मुंह से लेंगे, ठीक है। तो चलिए मुंह को खोल लेते हैं, आंखें बंद। आप ये दोनों ब्रीदिंग कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आपको बोलने में बहुत आसानी से आपकी सांसें, आपकी बॉडी में जितनी ऑक्सीजन की मात्रा रहेगी दोस्तों, आप लोगों से उतनी ही अच्छी तरह से बात कर पाएंगे। तो थैंक यू सो मच। फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर।